अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लॉ विद कमल। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ होममेड नज़ला ज़ुकाम खांसी की रेसिपी। इसके लिए हमें चाहिए पुदीने के पत्तियाँ, लेमन, जिंजर, सौंफ, इलायची, ब्लैक पेपर, दालचीनी का एक टुकड़ा और 3-4 अदद लौंग। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसके अंदर हम 1.5 कप तकरीबन 1.5 कप पानी बॉयल करेंगे। इसे अच्छी तरह बॉयल आने का वेट करेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर तमाम चीज़ें ऐड करके इसे बॉयल करेंगे अच्छी तरह से, ताकि हमारा ये हाफ कप रह जाए। ये हम बना रहे हैं ये अच्छी तरह से जोश दें इस कहवे को, ताकि अपना रंग छोड़ दे। ये देखें, इसका कलर चेंज हो चुका है। ये आप इसे पियेंगे सर्दियों में, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इससे आपके गला ख़राब, नज़ला ज़ुकाम, इस सब चीज़ों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। 2 से 4 मिनट तक बॉयल करेंगे। ये मैं 1 कप बना रही हूँ। इसके लिए हम 1.5 कप पानी लेंगे, ताकि हमारा पानी जो है सिर्फ हाफ रह जाए। इतना बॉयल करेंगे ताकि हाफ रह जाए। उसके बाद 1 कप लेंगे, उसके अंदर आप लेमन का स्लाइस कट करें और ताकि इसका स्लाइस का जूस निकाल लें, थोड़ा थोड़ा मैश करके। ये देखिए कितना प्यारा कलर, गोल्डन कलर आ चुका है। इसे एकदम रेडी है ये सर्व करने के लिए। अब हम इसे लेमन वाले कप में इसे छान लेंगे। इसे आप गर्म गर्म ही पिए। दिन में 2 टाइम इसे इस्तेमाल कीजिए। आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी सब भाग जाएगा। आपको कड़वी कड़वी दवाइयाँ नहीं पीनी पड़ेंगी। उसके बाद आप एक चम्मच शहद इसमें ऐड कीजिए। अगर किसी को शुगर है तो वो अवॉइड कीजिए। और थोड़ा सा 1 पिंच सॉल्ट ऐड कीजिए। इसका टेस्ट ज़्यादा इन्हेंस होकर आएगा। आप इसके अंदर ब्लैक पेपर भी ऐड कर सकते हैं, ब्लैक सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं। आप इसमें थोड़ा सा लेमन स्क्वीज़ कीजिए और इसे पी लीजिए दिन में 2 दफ़ा।